उसके छत के ऊपर कुछ कभी ऐसा सुना कुछ आवाज़ से चलती हुई आवाज़ सुनाई देती है? कुछ चल रहा है, किसी ने बोला ऐसे? ऐसा तो सुनाई दिया नहीं, कभी कभी लगता है जैसा कुछ चल रहा है। गलत जवाब क्यों दे रहे हो? सही जवाब दो ना, मैं जो पूछ रहा हूँ। कभी कभी लगता है। देखो मैं यहाँ जो मुझे नागेंद्र बाबा बता रहा है ना, ये बात सच है कि झूठ है ये बताओ मुझे। सच है। तुम्हारी जो छत है, ऊपर की जो छत है, उस छत में ऐसे लगता है कि कोई चल रहा है, पर देखो तो कोई नहीं रहता। कोई नहीं रहता। ऐसा होता है कि नहीं होता? होता है ऐसा कभी कभी। अरे यार किसी ने हमारे यहाँ कुछ कर तो नहीं दिया? कभी होता है ऐसे? आता है। बहू, ये लड़के की बहू एक बार भागी भी थी घर छोड़ के। भाग गई थी ना? तुम लेके आए ना फिर इसको? लेके आए। ढूंढा तुमने इसको? लड़के ने ऐसे बोला जब ये सोई रहती है ना, उस टाइम भी बड़ करती है ये। सारा बड़ करती है। बताता है लड़का ये बात? बताता है। ये पता नहीं